नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एकाक्ष ट्यूटोरियल्स पर। मैं हूं गौरव। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश विधानसभा सचिवालय के द्वारा मुख्य परीक्षा का परिणाम जारी किया जा चुका है। आज उत्तर प्रदेश विधानसभा सचिवालय के द्वारा सहायक समीक्षा अधिकारी, प्रतिवेदक, अपर निजी सचिव और सुरक्षा सहायक के पदों के लिए जो अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा में पास हुए हैं उनके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना जारी की गई है, जो कि टंकण परीक्षा और शारीरिक दक्षता परीक्षा से संबंधित है। ठीक है, तो चलिए हम देख लेते हैं क्या है यह महत्वपूर्ण सूचना। देखिए फ्रेंड्स, ये है महत्वपूर्ण सूचना जो जारी की गई है उत्तर प्रदेश विधानसभा सचिवालय के द्वारा। यहाँ लिखा हुआ है, एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि उत्तर प्रदेश विधानसभा सचिवालय के समूह ख एवं ग राजपत्रित एवं अराजपत्रित के रिक्त पदों के लिए मुख्य परीक्षा दिनांक 26 फरवरी 2021 से 2 मार्च 2021 तक 2 पालियों में आयोजित की गई थी। मुख्य परीक्षा का परिणाम दिनांक 11 मार्च 2021 को घोषित किया गया है। ठीक है, आगे इसमें लिखा हुआ है, अब ये नीचे कार्यक्रम दिया हुआ है टंकण परीक्षा का। ठीक है, और आशुलिपि परीक्षा या शारीरिक दक्षता परीक्षा, अर्थात मतलब जिस पद के लिए जो परीक्षा निर्धारित है अगले चरण में, उसका कार्यक्रम दिया हुआ है। तो देखिए, सहायक समीक्षा अधिकारी के पद के लिए जो अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा में पास हुए हैं तो उनके लिए लिखा हुआ है कि कब होगी अर्हकारी टंकण परीक्षा। इसमें लिखा हुआ है, अर्हकारी टंकण परीक्षा टाइपिंग टेस्ट दिनांक 14 मार्च 2021 2 पालियों में। प्रथम पाली प्रातः 10 बजे से प्रातः 11 बजे तक और दूसरी पाली में अपराह्न 12 बजे से अपराह्न 1 बजे तक आयोजित होगी। इसके बाद अपर निजी सचिव अर्थात APS के पद हेतु अर्हकारी आशुलिपि एवं टंकण परीक्षा 15 मार्च 2021 को प्रथम पाली में प्रातः 10 बजे से 11 बजे तक आयोजित की जाएगी। इसके बाद प्रतिवेदक के पद हेतु अर्हकारी आशुलिपि एवं टंकण परीक्षा 15 मार्च 2021 को द्वितीय पाली में अपराह्न 12 बजे से अपराह्न 1 बजे तक आयोजित की जाएगी। ओके। इसके बाद सुरक्षा सहायक महिला एवं पुरुष पद हेतु अर्हकारी शारीरिक दक्षता परीक्षा पुरुष अभ्यर्थियों हेतु दिनांक 16 मार्च 2021 को प्रथम पाली में प्रातः 10 बजे से अपराह्न 1 बजे तक तथा महिला अभ्यर्थियों हेतु द्वितीय पाली में अपराह्न 2 बजे से अपराह्न 5 बजे तक आयोजित की जाएगी। ओके। और आगे लिखा हुआ है कि इन पदों हेतु अर्हकारी परीक्षा के निर्धारित मानकों की जानकारी हेतु विज्ञापन संख्या 1/2020 का अवलोकन करें, अर्थात जो ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है उसको आप देख सकते हैं। एडमिट कार्ड के बारे में जानकारी दी गई है। सहायक समीक्षा अधिकारी, प्रतिवेदक, अपर निजी सचिव एवं सुरक्षा सहायक पुरुष महिला के पदों हेतु आयोजित की जाने वाली अर्हकारी परीक्षा के प्रवेश पत्र दिनांक 12 मार्च 2021 सायं 6 बजे से डाउनलोड किए जाएंगे, 6 PM अर्थात शाम को 6 बजे से। ठीक है, तो आज शाम 6 बजे से आप जो है प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं, जो भी अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा में पास हुए हैं इन पदों के लिए। ठीक है, सहायक समीक्षा अधिकारी, प्रतिवेदक, सुरक्षा सहायक और अपर निजी सचिव। ठीक है फ्रेंड्स, तो यह थी महत्वपूर्ण जानकारी। और आप में से जो भी अभ्यर्थी RO की जो परीक्षा है 2021 में आयोजित होनी है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा, उसकी तैयारी के लिए UPPCS प्रीलिम्स 2021 की तैयारी के लिए एकाक्ष ट्यूटोरियल्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एकाक्ष ट्यूटोरियल्स पर जनरल स्टडीज़, करंट अफेयर्स, इंडियन पॉलिटी, हिस्ट्री और 1 लाइनर टेस्ट के वीडियोस उपलब्ध हैं। प्लेलिस्ट के माध्यम से आप उनका अभ्यास कीजिए, उनको देखिए और एकाक्ष ट्यूटोरियल्स को सब्सक्राइब कीजिए। तो यह थी महत्वपूर्ण जानकारी। मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।